अपनी पूरी जिंदगी अमेज़न जंगल को एक्सप्लोर करने वाले पर्सी फॉसेट का यह कहना था कि उन्होंने वहां 20 से 40 फीट लंबे और 250 किलो से भी ज्यादा वजनी ग्रीन एनाकोंडा की कई सारी प्रजातियां जंगल में देखी है। उनका यह भी कहना था कि इस जंगल की दुनिया में उन्होंने सबसे बड़े सांप यानी कि टाइटानोबोआ का अस्तित्व भी देखा हुआ है। टाइटानोबोआ एक विशालकाय सांप है जो 50 फीट से भी ज्यादा लंबा हो सकता है और जिसका वजन लगभग 1200 किलोग्राम यानी कि 1 टन से भी अधिक हो सकता है। यह सांप 60 मिलियन साल पहले जीवित था और डायनासोर के विलुप्त होते ही तुरंत वो भी विलुप्त हो गया।